صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم अल्लाह पाक का करोड़ हा दा करोड़ एहसान कि उसने हमें अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया और इस्लाम की दौलत से सरफराज फरमाया इसमें कोई शक, शक नहीं, नहीं। कि ये हमारी बहुत बड़ी शादत मंदी है, है। कि अलहदुल्ला हम मुसलमान हैं मगर साथ ही साथ ये भी इंतहा फिकर, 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 फिकर काबिल फिक्र बात है, है. है। कि हम में से किसी के पास इस बात की कोई जमानत छोटी नहीं कि वो मरते दम तक मुसलमान रहेगा जिस तरह बेशुमार कुफार खुशकिस्मती से मुसलमान हो जाते हैं इसी तरह कई बदनसीब मुसलमानों का अल्लाह इस्लाम से फिर जाना भी साबित है चुनाचे एक तवील हदीस पाक में आखिरी नबी मक्की मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया औलाद आदम मुख्तलिफ तबकात पर पैदा की गई है उनमें से बाद मोमिन हुए हालत ईमान पर जिंदा रहे और मोमिन ही मरेंगे और बाद काफिर पैदा हुए हालत कुफर पर जिंदा रहे और काफिर ही मरेंगे और बाद मोमिन पैदा हुए मोमिनाना जिंदगी गुजारी और हालत कुफर पर रुखसत हुए और बाद काफिर पैदा हुए काफिर जिंदा रहे और मोमिन होकर मरेंगे की हली से पाक से तीन्दी तीन्दी आगे आगे की पाक है तो मालूम हुआ कि असल कामयाबी सिर्फ दुनिया में मोमिन और मुसलमान होना ही नहीं बल्कि इसके साथ साथ मरते वक्त अपना ईमान सलामत ले जाना असल कामयाबी है जैसा कि एक हदीसे पाक में रहमतए आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ह तौर पर इशारा फरमाया फरमाया युबाउज़ुकु लउबदी अला मा माता अलैहि यानी हर बंदा इस हालत पर उठाया जाएगा जिस पर मरेगा मुफसिर कुरान मुफ्ती अहमद यार खान रहमतुल्लाह ताला ले इस हदीसे पाक के तहत लिखते हैं यानी ये अद्बार का है अगर कोई कुफर कोई पर मरा तो कुफर, कुफर ही पर, पर उठेगा अगर अगरचे जिंदगी में मोमिन रहा हो और अगर ईमान पर मरे तो ईमान तो पर, पर उठेगा तो अगर अगरचे जिंदगी में काफिर रहा हो अल्लाह तो हमें चाहिए कि ईमान की नमत मिलने पर अल्लाह पाक का, का, का शुक्र अदा करते रहे, जिंदगी पर ईमान पर साबित तो कदम रहने की दुआएं मांगते रहे ईमान की हिफाजत और मजबूती के लिए दीन और कुफरियात का जरूरी इलम सीखे ईमान की हिफाजत के लिए जुबान को कैंची की तरह तेज और बाजारी अंदाज में चलाने की बजाय इसे जिक्र दरूद और सिर्फ जरूरी बातों के लिए इस्तेमाल करे को कुफर के तमाम खतरा से बचाए आखिरी दम, दम तक नमाज दम रोज़े और शरीयत की पाबंदी करे ईमान पर, पर इस्तकाम के लिए अल्लाह पाक और उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि की साले काम करते रहें, ईमान पर इस्तकाम के लिए अल्लाह पाक और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वम की नाराज़ी और नाफरमानी से हर दम बचते रहे अल्लाह पाक कुर पाक में इशार फरमाता है آمنوا من الله حق دقاته ولا تموتن إلا, إلا وأنتم مسلمون مسلمون والو الله سے لك ان کا حق ہے اور तो इस आयत मार्का के तहत तफसीर नूरफान शेर में है, है. इससे मालूम हुआ, हुआ कि इस्लाम पर खात्मा होने का एतबार है अगर उम्र रहे मरते वक्त काफिर हो जाए तो वो असली काफिर की तरह एक दूसरी आयत मार्क के तहत मुफ्ती साहब रही लिखते हैं कि मालूम हुआ मुसलमान होना कमाल नहीं बल्कि मुसलमान मरना कमाल है अल्लाह पाक हम सब को ईमान पर मौत नसीब

بجاه النبي الامين صلى الله عليه وآله وسلم